अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है ताहिरा इलियास और आप देख रहे हैं हमारा चैनल अलमक्का सिलाई सेंटर। अगर आप नित नए डिज़ाइन की कटिंग सीखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको हमारी हर आने वाली वीडियो की अपडेट मिलती रहे। थैंक यू। ये देखें, आज हम पेचों वाला शटल खोलने का तरीका और इसको लगाने का तरीका बताने जा रहे हैं। ये हम यहाँ से पेच से खोलेंगे। पहले हमने ऊपर वाला खोला, अब हमने नीचे वाला। पार्ट 1 में हमने आपको बताया था बटनों वाला शटल खोलने का तरीका। अब ये है पेचों वाला खोलने का तरीका। इस तरीके से इसको बाहर निकाल देना है। ये देखें, जहाँ पर रुई रुई हो वहाँ पर इस तरीके से इस ब्रश के साथ आपने अच्छे से साफ कर लेना है। ये शटल हम इस वजह से खोलते हैं कि मशीन भारी चल रही है और धागा इसमें फंस जाता है। इस तरीके से हम इसको इस चीज़ से साफ करेंगे। ये देखें, ये है इसकी सीधी साइड और ये है इसकी उल्टी साइड, और इसकी ये सीधी साइड और इसकी ये उल्टी साइड। उल्टी साइड पर उल्टी साइड के तरीके से इसको रखना है जहाँ पर ये इजीली घूम सके, इस तरीके से। फिर हमने इसका ये वाला सीधा हिस्सा है और ये वाला इसका उल्टा हिस्सा है। हम इसको इस तरीके से ये जो सुराखों में डाल देना है, इन बटनों को। फिर हमने इसके ऊपर ये चीज़ रखनी है और इसका पेच इस तरीके से बंद कर देना है। अब हम इसको टाइट कर देते हैं। अब हमने लगाना है। ये अगर इस तरफ है तो ये वाली चीज़ जो घूम रही है आपको ये नज़र आ रही होगी, वो इस तरफ होनी चाहिए। अगर ये थोड़ा सा इस तरीके से है तो ये वाली चीज़ ऊपर की तरफ होगी, ऑपोजिट होगी, तो फिर ये बिल्कुल परफेक्टली। सुई हमेशा ये नीचे है तो इसको ऊपर कर लेना है सुई को। फिर हमने इसको सेट करना है इस तरीके से। ये देखें, इस तरीके से हमने इसको सेट करना है। इसके आपको सुराख नज़र आ रहे हैं, ये देखें सामने सुराख नज़र आ रहे होंगे। फिर हमने उन सुराखों में इस तरीके से थोड़ा थोड़ा हाथों से पेच बंद कर लेना है। फिर हमने पेचकस से इसको टाइट कर देना है और हमारी मशीन बआसानी चलने लग जाएगी। और इस तरीके से थोड़ी सी मशीन को घुमा के देख लेना है कि शटल अपनी जगह पर परफेक्ट बैठ गया है। फिर हमने इसको टाइट कर देना है। अब ये शटल हमारा आसानी से इसमें बैठ जाएगा। और ये भी लगाने का तरीका है। ये देखें, अब ये हमारा इस तरीके से ये वाली चीज़ है, इसको ऊपर करेंगे तो ये इसके अंदर चली जाएगी इस तरीके से। फिर इसको निकालना हो तो इस तरीके से हम निकाल लेते हैं। अगर आप यूं करके यूं करते रहेंगे, ज़ोर लगाते रहेंगे, वो नहीं अंदर जाएगा, तो वो इस तरीके से अंदर जाएगा। ठीक है, आज की ये हमारी वीडियो, उम्मीद करते हैं आपको पसंद आई हो।